इस वीडियो को देखने के बाद आप थैंक्स बोल के ज़रूर जाएंगे। आपको अगर गैस की प्रॉब्लम हो रही है, कब्ज हो रहा है, तो आपको हथेली को इस तरह रगड़ना है आपस में। आपकी गैस की प्रॉब्लम तुरंत ठीक हो जाएगी। अगर आपको खांसी हो रही है तो आपको करना क्या है, आपको अपने पैरों को आपस में मिलाना है, एड़ियों को एक साथ दबाना है, आपकी खांसी तुरंत ठीक हो जाएगी। अगर आप फ्रेश नहीं हो पा रहे हैं, पेट में दर्द हो रहा है, तो आपको करना क्या है, आपको कोहनी के हिस्से पे दबाना है। आपका जो फ्रेश है वो टाइम से हो जाएगा। अगर आपको काम करते करते बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो गया, आंखों में दर्द होने लगा है, तो अंगूठे से इस तरह दबाइए, आप रिलैक्स महसूस करेंगे। अगर आप ऊंचाई से डरते हैं, एंजाइटी फील होता है, तो आपको करना क्या है, गर्दन के पीछे वाले हिस्से में आपको इस तरह एक्सरसाइज करनी है, मसाज करनी है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा।